तो दोस्तों आ जाइए हमारे पास में होंडा क्रेटा। तो कस्टमर हमारी वर्कशॉप से करीब 300 किलोमीटर दूर रहते हैं। तो इन्होंने वहाँ पे कहीं भी इंजन का काम करवाया था किसी मैकेनिक भाई से। तो गाड़ी करीब 3-4 हज़ार किलोमीटर चली। उसके बाद में इंजन में खड़खड़ खड़खड़ इस टाइप का साउंड आने लगा और इंजन में बैक कंप्रेसर आ गया, वाइट स्मोक स्टार्ट हो गया। तो वापस से इन्होंने दिखाई तो उन्होंने एक टाइमिंग टेस्टर डाला इसके अंदर और गाड़ी फिर चली 200-300 किलोमीटर। फिर से यही समस्या आने लगी, इंजन में से कड़कड़ साउंड आने लगा। तो चेक करते हैं इसका साउंड सबसे पहले। दिया उसने इंजन को। अरे इंजन खोलेगा, रात में इंजन भी धो रहा है क्या? गाड़ी दो की भी नहीं, उसने इंजन की बात कर रहे हो। ऊपर झुलता सब सड़कता है इंजन में। गाड़ी दे दे दे। मत दे, रेस पकड़ लेगी। कर दे बंद। तो कस्टमर हमारे वर्कशॉप पे आने के लिए वहाँ से निकल चुके थे। करीब 200 से 250 किलोमीटर गाड़ी चली और आने के बाद में बंद हो गई। तो फिर हमने अपने बंदे भेजे टोइंग करने के लिए। तो टोइंग कर कर लेकर आए हैं। वो हमारे सब्सक्राइबर हैं ये, इन्होंने इससे पहले क्रेटा की वीडियो देखी थी तो इनको पसंद आया काम, तो उसी बेस पर ये गाड़ी लेकर आए हैं। तो देखते हैं इस इंजन में काई के लिए बार बार प्रॉब्लम आ रही है, जो ये बार बार काम करवा रहे हैं फिर दिक्कत आ जाती है। तो चेक करते हैं इसको। तो दोस्तों ये काम तो हुआ लग रहा है इंजन के अंदर, क्योंकि टाइमिंग चेन किट भी पूरा नया डाला हुआ है और बाकी भी काम दिख रहा है। ये जो है हमारा टेस्नर उल्टा लगा हुआ था। टेस्नर उल्टा शायद इसलिए लगा, और इससे पहले वाला जो टेस्नर हमने देखा है तो वो सीज हो रहा था, मतलब अंदर हम पुश कर रहे थे तो वो वहीं रुक रहा था। तो मतलब हमारा जो आयल का प्रेशर जो मिलना चाहिए इसको, वो आयल प्रॉपर मिल नहीं पा रहा है। इसलिए भैया बोल रहे हैं कि मैंने 2 से 3 चक्कर इसका टाइमिंग खुलवा लिया, लेकिन समस्या कुछ दिन चलती है गाड़ी, वो वापस से वही आ जाती है। तो ये टेस्नर उल्टा लगा के देखा होगा किसी ने कि उल्टा लगाने के बाद में क्या कंडीशन बनती है, टेस्नर सीज होता है कि नहीं होता है। तो उसके बाद भी ये टाइमिंग रॉन्ग हुआ, क्योंकि जिस कंडीशन में हमारे पास गाड़ी आई है उस कंडीशन में इसका टाइमिंग टेस्नर सीजपन पे निकला है हल्का सा, जिससे हमारा टाइमिंग रॉन्ग हुआ और इंजन के अंदर से साउंड आना चालू हो गया। तो पिस्टन की कंडीशन देखते हैं, हमारे पिस्टन की कंडीशन क्या है। वो भी ढीला, आयल की वजह से आवाज नहीं जाती है। मुझे कर रही आवाज। देखो इसको रोड दो अपना तो तो दोस्तों ये हमारा पिस्टन आयल उठा रहा है, जो कि ये वाल पे जम रहा है। ये हमारे पिस्टन की प्रॉब्लम है। और दूसरी चीज़, हमारा कंप्रेसर, रेडिएटर पे जो कंप्रेसर आ रहा है वो इसकी वजह से आ रहा है। एक तो यहाँ से आ रहा है, दूसरा हमारा यहाँ से आ रहा है, और तीसरा यहाँ से, ये भी एडजस्ट किट के ऊपर है। तो ये हमारा कंप्रेसर आ रहा है, इसकी वजह से भी दिक्कत आएगी। तो ये देखिए पिस्टन हमारा बिल्कुल टॉप पोजीशन पे है और ये वाला हमारा डाउन जा रहा है। मतलब हमारा 1 नंबर पिस्टन का कनेक्टिंग भी बैंड है, जिसकी वजह से हमारा पूरी तरह फ्यूल नहीं जल पा रहा है। जो हमारा कार्बन जमा है वो भी इस कारण से भी जम सकता है। और दूसरी चीज़ हम इसकी पहले चेक करेंगे। तो पूरी तरह ऑयल भरा हुआ है पिस्टन के अंदर, और ये हमारा 1 नंबर
बस ये पिस्टन काफ़ी ढीला है। देखना स्टार्ट नहीं हो जाए। तो दोस्तों हमने पुराने ब्लॉक के अंदर सारी तरीके से प्रेशर चेक कर लिया कि हमारी हो सकता है कहीं ना कहीं लाइन में कचरा वगैरह हो या डैमेज हो रही हो। तो हमने ऑयल पंप भी नया डाला। उस कंडीशन में भी हमारे पुराने ब्लॉक में जो प्रेशर आना चाहिए इस लाइन से वो प्रेशर नहीं आ रहा है। और जो हमारा ऑयल सेपरेटर जो गेज रहते हैं, रिंग कूलर बोलते हैं जिसको, उसके अंदर भी 1 नंबर और 2 नंबर में हमारा प्रेशर बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। 3 और 4 में प्रेशर आ रहा था। हमने पानी का भी प्रेशर मार के देखा। तो इस कंडीशन में हमने चेक करा तो हमारा ब्लॉक जो है, ब्लॉक की कहीं ना कहीं हमारी लाइन डैमेज थी। तो हमने ब्लॉक ये चेंज किया है, हमारे पास से डाला है दूसरा। और इसके अंदर हमने सिलू नए डलवाए हैं। पिस्टन वही काम में लिए हैं, जो ओल्ड पिस्टन थे वही काम में लिए हैं। और ये हमारा ओल्ड ब्लॉक है, जिसकी यहाँ से लाइन का जो प्रेशर था वो हमने भारी सेल्फ लगा के क्रैंकिंग करके देखा, प्रेशर नहीं आ रहा था। तो करते हैं अब इसको फिट और चेक करते हैं। उधर आइए, तेल सेंसर वाली इधर आइए। मेरी है तो ये हमारा इंजन टाइमिंग। चेन पे हमारे निशान मिट गए थे इसलिए हमने निशान लगाए हैं। ये हमारा पंप का टाइमिंग हो गया, ये पंप का टाइमिंग है और ये हमारा हेड का टाइमिंग है। अगर कोई भाई इंजन खोले और निशान कभी चेन पे से मिट भी जाए तो यहाँ से डॉट हमें लेकर 1 2 3 4 से लेकर ये 15 डाटे यहाँ पे छोड़ना है हमें 15, और यहाँ से फिर 6 यहाँ पे आएगा। तो ये हमारा इंजन टाइमिंग ओके हो जाएगा। 1000 रुपये तो लगा रहे हैं, और क्या लगा रहे हैं। इंजन खरीदा था मैंने, चालू है, मशीन पे चेक करवा रखे मैंने। और तुम बोलो मशीन चेक करा दूंगा, मैं पहुंचा नहीं पाऊंगा। वो विश्वास न कर पड़े, वहाँ जाना पड़ेगा। वहाँ किसी बस लगाओ, बस लगाओ। मत दे। बस खोल बोनट। निकाल। देख सिलेक्ट।
इसका